एबे एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु एक बड़ खबर सामना को आसुची। वर्षार भय आसंता 48 घंटे बंगोपसागर सृष्टि हो पारे आउ एक लघुचाप वर्तमान समय अधिक घूर्णीभूत हेबा संभावना रही। कौ जिला को केते प्रतिशत विपद अच्छी आसतु जानिबा। ता पूर्व वीडियो को शेयर करंतु, वीडियो को लाइक सह चैनल को सब्सक्राइब कर रखंतु, जहाद्वारा एमिति न्यूज रिलेटेड वीडियो आपण माने मो चैनल सबे प्रथमे देखि परिबे। आसतु खबर उपरे नजर पकाइबा। परमाणु वर्षार भय आसंता 48 घंटे बंगोपसागर सृष्टि हो पारे लघुचाप वर्तमान समय अधिक घूर्णीभूत हेबार संभावना रही। एने पूर्वानुमान करिछि भारतीय पाणीपाग विभाग।